बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट सक्रिय मौसुमी 5 दिन प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। तेज आसूची लघुचाप पर लघुचाप पुणी आज एक लघुचाप सृष्टि नहीं सतर्क सूचना जारी। राज्य में यू जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना। तेज जाना संपूर्ण अपडेट केउं सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को शेयर करनी। जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता। तेज सक्रिय मौसुमी प्रभाव में ओडिशा रे वर्षा लगी रही। दक्षिण और अभ्यंतरण ओडिशार अधिकांश स्थान में वर्षा होउछे। तेज गतकाली सकाळ 8:30 आज सकाळ 8:30 मध्य अनुगुल जिला 8 मल्लिकरे सर्वाधिक 101 मिलीमीटर वर्षा होइतिला। आज दिन समय अनुगुल में 57 मिलीमीटर वर्षा होता बेले बलांगीर में 46, नुआपड़ा 30, पारादीप में 29, तालचेर में 18, पुरी में 15.6, ढेंकानाल में 15.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर तेज आसंता 5 दिन पर्यंत राज्यर केतक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी कर आज सकाळ सुधा ढेंकानाल, अनुगुल, संबलपुर, देवगढ़, कटक, जगतसिंहपुर, बौद्ध, केन्द्रापड़ा जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा एवं पुरी, खोर्धा, नयगढ़, कंधमाल, बलांगीर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, गंजाम, नुआपड़ा और सुवर्णपुर जिले में गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। परवर्ती 24 घंटा मध्य बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, भद्रक में प्रबल अति प्रबल और ढेंकानाल, संबलपुर, झारसुगुड़ा, बरगढ़, अनुगुल, देवगढ़ और जाजपुर में प्रबल वर्षा हेब।